प्राकृतिक वादियों में बैठ के जो अभी 2 दिन पहले लिखी थी दोस्तों, शुद्ध प्रकृति से मुलाकात। तो कविता पाठ करता हूँ। एक तरीके से आसमान को मैं लगभग भूल ही गया था, हवा के नाम पे फेफड़ों में मेरे धुआं और धूल ही गया था। एक तरीके से आसमान को मैं लगभग भूल ही गया था, हवा के नाम पे फेफड़ों में मेरे धूल और धुआं ही गया था। आज निकला शहर की जद से तो एक नया एहसास हुआ, बढ़ता रहा आगे और धीरे धीरे प्रकृति के पास हुआ। मटमैला मलिन नहीं, उदास बोझिल नहीं, थका सा खांसता बीमार लाचार नहीं। आसमान तो नीला, स्वच्छ, खुशखुश और ऊर्जावान होता है। काले सफेद बादल, पंछी और हवा इसका खानदान होता है। सच कहूँ तो कई परतें चढ़ गई थी जेहन पे मेरे दड़बे में रहते रहते। जहरीली हवा पीते पीते उसी के बीच जीते मरते। सच कहूँ तो कई परतें चढ़ गई थी जेहन पे मेरे दड़बे में रहते रहते। जहरीली हवा पीते पीते उसी के बीच जीते मरते। साफ सुथरी हवा का स्वाद भूल ही गया था, रोजी रोटी के चक्कर में कंक्रीट के बीच में झूल सा गया था। हरे भरे पेड़ों के बीच से गुजर आगे तेजी से बढ़ता गया, धुआं और धूल पीछे और पीछे छूटता गया। सड़क के किनारों पर थे खजूर से लदे हाथी के समान मस्त पेड़। सड़क के किनारों पर थे खजूर के से लदे पेड़, हाथी के समान मस्त। अपना ही ताड़ी पी के नशे में सब को करने को पस्त। खजूर से जुगलबंदी कर गुच्छों में लाल गुलमोहर झूमते लगे। खजूर खाके गुलमोहर के फूल आसमान को चूमते लगे। सड़क के किनारे गीले थे, बारिश अभी अभी बंद हुई थी जैसे। राह में गाड़ी के शीशे पे बूंदें चस्पा हुई थी जैसे हों पैसे। आगे बढ़ते ही बारिश पीछे छूट गई, बेटा थोड़ा निराश हुआ, धुआंधार बारिश की आस टूट गई थी। पर वो जानता था जिस तरफ का है सफर हमारा। वो जानता था जिस तरफ का है ये सफर है हमारा सफर। भर भर की बारिशें होंगी, प्रकृति नहीं छोड़ने वाली कोई कसर। मनपसंद दोस्तों का साथ पा बेटे का सफर का मजा दुगना था। दिखे नहीं जानवर तो झुंझलाया और जला भुना था। थोड़ा आगे बढ़ते ही धान के बड़े बड़े खेत आने लगे थे नजर। किनारों पे मस्ती में झूम रहे थे लंबे घने सजर। औरतें पानी भरे खेतों में गीत गा गा के कर रही थी मोरी रोपन। बहुत दिनों बाद देखने को मिला था मुझे प्रकृति पे इतना यौवन। यकायक मैं गांव पहुंच गया अपने बचपन में। धन खेती की गीली पगडंडियों पे मस्ती करते अपने लड़कपन में। मोरी के मुट्ठे को घुमा घुमा के खेतों में फेंकते हुए, फेंकने में कई बार गिर के कीचड़ में सनते हुए। घर आता तो बड़ी माँ हंसते हुए नहला देती थी, पापा को बहाने बना के बहला देती थी। माँ और पिता दोनों को पता था कि कीचड़ नहीं संस्कार हैं, मुझसे लिपट के ये बनने वाले मेरे जीवन के आधार हैं। तभी एक तेज हवा का झोंका सीने के अंदर आया, फेफड़ा जरूरत से ज्यादा फूल गया और मैं घबराया। अब एहसास हुआ कि फेफड़े तो हवा लेना ही भूल गए थे। काम चंद पैसों के बदले मेरे सांस तक वसूल गए थे। एहसास हुआ कि फेफड़े तो हवा लेना भूल गए थे, काम चंद पैसों के बदले मेरे सांस तक वसूल गए थे। यूं भी सांस लेता भी कैसे, बची कहाँ थी हवा मेरे शहर में। काश स्टोरेज की कोई जगह देता ईश्वर इंसान के अंदर में। कम से कम पूरे 1 साल की हवा लेता अंदर भर, खाली होते ही फिर से बाहर निकल जाता छोड़ शहर। ऐसे ही नए नए खेत खलियानों की तलाश में, जहां जिंदगी जिंदा है इंसान की प्यास में। आइए आप भी कीजिए शुद्ध प्रकृति से मुलाकात, खुद को नहला दीजिए इस बार इस बरसात। धन्यवाद।